गाइस, वेलकम बैक टू दिस वीडियो। इस वीडियो में मैं आज आपको एक यूरिन थेरेपी की ऐसी ट्रिक बता रही हूँ जिससे आपकी जो भी कोल्ड कफ या फिर हम कोरोना कह सकते हैं, जिससे हम सबको होता है। अभी कोरोना का सीज़न चल रहा है, सब कुछ कोविड-19 वगैरह। लेकिन मैं आज बात करने वाली हूँ कोल्ड एंड कफ में यूरिन थेरेपी को कैसे यूज़ किया जाए प्रॉपरली गाइस। इसकी कोई मैं दवाई तो नहीं बताने वाली, यूरिन थेरेपी बताने वाली हूँ ऑफ कोर्स। अगर आपको यूरिन थेरेपी के बारे में नहीं पता है, मैंने 2 वीडियोस की है, उसकी सब लिंक्स मैं आपको मेरे चैनल के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी गाइस। सो गाइस, आगे बढ़ते हैं गाइस। पहली स्टेप नंबर 1, पहली स्टेप ऐसी है कि गाइस, अगर आपको नोज़ ब्लॉकेज का या फिर कौन से भी थ्रोट का प्रॉब्लम होगा गाइस, तब आपको इतना ही करना है। अगर आपके पास ड्रॉपर मतलब ये गाइस, मैं वही बात कर रही हूँ जो हम सबके पास होता है। अगर हम मेडिकल में जाते हैं और हम एक ड्रॉपर खरीद रहे, ड्रॉपर मतलब वो जो जिसमें कोई भी नोज़ में कोई भी दवाई डालनी है, कान भी कोई भी दवाई डालनी है, तो उसके लिए जो ड्रॉपर होता है ना, वो आपको यूज़ करना है। अगर आपके पास ड्रॉपर नहीं होगा तो गाइस, आप कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आपने ग्लास में भी ली तो भी आप ले सकते हैं। सिर्फ आपको अंदर खींचना है, उसको नाक के अंदर खींचना है, और दिन में 24/7 के आपको करना होगा गाइस। और ये तो स्टेप पहली हो गई गाइस। इसके आप ये नोज़ ब्लॉकेज जा सकते हैं गाइस। अगर आपको हर बार ऐसा हो तो आप हर बार ऐसा कर सकते हो गाइस। और जैसे कि मैंने मेरे वीडियो में बोला है कि यूरिन थेरेपी को आपको 24/7 आपको पूरे दिन 24 घंटा करना है, और 365 डेज। वैसे आपकी मर्जी, आपको करना है या नहीं करना है। कोई लोगों को यूरिन थेरेपी की गंदगी लगती है कि यूरिन थेरेपी तो वो ही जिससे हम सुसु करते हैं, वही पीने की कोई लोगों को अच्छा नहीं लगेगा इस। लेकिन यूरिन थेरेपी ये पहले मैंने डिक्लेयर किया था कि ऑन दिस अर्थ यूरिन थेरेपी इज अ प्राइम मेडिसिन इन दिस अर्थ, ऑन दिस अर्थ। तो ये स्टेप पहली हो गई है। अभी स्टेप नंबर 2 में ऐसा है कि अगर आपको कफ होता होगा गाइस, तो इसके लिए आपको क्या करना होगा। इसके लिए आपको यूरिन से गार्गलिंग करनी होगी। आपको छोटा मोटा ग्लास लेना है गाइस, कौन से भी ग्लास चलेगा, लेकिन थोड़ा सा बड़ा ग्लास कौन से भी चलेगा। मतलब अगर ग्लास का इसका ग्लास होगा, कांच का ग्लास होगा तो भी चलेगा, कौन सा भी ग्लास चलेगा, बाउल चलेगा। आप कौन से भी यूटेंसिल में आप कर सकते हो गाइस, कप भी चलेगा। सो गाइस, आपको सिंपली वो लेना है, उसके मुंह में डालकर गार्गलिंग करना है लाइक वाटर। आपको गार्गलिंग करना है। अगर आपको थूकना हो तो थूको, मतलब स्प्लिट करो, या फिर आपको स्वेलो करना है तो स्वेलो भी करो। आपको कोई टेंशन नहीं है गाइस, क्योंकि यूरिन इज़ अ प्राइम मेडिसिन, कैसी भी लो वो आपके पेट में जाएगा तो भी अच्छा रहेगा। और यूरिन हेयर के लिए भी बहुत अच्छा होता है। ये जिन लोगों के लिए जिनके रात की नींद पूरी नहीं होती, मतलब इंसोम्निया का प्रॉब्लम होता है, मतलब कई 1-2 महीने नींद नहीं पूरी होती, जिससे हमारे बाल ग्रे मतलब वाइट हो जाते हैं, सफ़ेद हो जाते हैं। कई लोगों के जल्दी हो जाते हैं, कभी कभी 20 साल की लड़कियों के भी कभी कभी हो जाते हैं। 10-20% पॉसिबिलिटीज़ है कि लड़कियों को अच्छी नींद ना आए, उनकी हेयर वाइट हो जाए, वाइट कलर के हो जाए, तो उसके लिए भी यूरिन थेरेपी काम कर सकती है गाइस। उसका वीडियो मैं अलग सा बनाऊंगी गाइस, और जल्द ही जल्द प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगे। सबको गार्गलिंग करना है। ये सिंपल 2 स्टेप थी गाइस, जिससे आपके कोल्ड कफ या फिर कुछ और प्रॉब्लम हो जो इससे यूरिन थेरेपी से जा सकता है गाइस। सो इस वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो अच्छा लगे गाइस तो लाइक करना, बुरा लगे तो डिसलाइक कर देना। और मेरी 2 यूरिन थेरेपी के बारे में वीडियोस की लिंक डिस्क्रिप्शन में